क्या आपको चेयर लग रही होगी ना? बेड है बेड, एक बटन दबाओ फुल बेड बन जाता है, पूरी फैमिली सो सकती है। देखिए देखिए कितना बड़ा है। कितना बड़ा आदमी बन गया रे। ये तो बस शुरुआत है, एक बार प्रोजेक्ट हो जाए हम एक प्राइवेट जेट खरीद लेंगे। अरे चाचू, इंदु दीदी भी तो फ्लाइट में है ना, तो ना उनसे बात करनी। चुप, कितनी बार समझाया, इसे दीदी मत कहो, तो तुम्हारी चाची है। ए, खबरदार आज के बाद तुम में से किसी ने उसे चाची कहा तो आज के बाद हर लड़की सिर्फ दीदी होगी। ठीक से पढ़ाई करना, समझ गया ना? रमेश जी को कितना समझाया, मेरी बगल वाली सीट पर इसे मत बिठाना, मुंह कचरा कर दिया। दुनिया चीटर से भरी है आंटी,